रात को अचानक आपकी आँख खुली है, आपने देखा कि आपका बच्चा जो नींद के अंदर है वो अपने दांत पीस रहा है। मेडिकल की इस्तिलाह में हम इसको ब्रुक्सिज़्म कहते हैं, टीथ ग्राइंडिंग कहते हैं। तो आप इस सोच में पड़ गए हैं कि बच्चा ये ऐसे क्यों कर रहा है। आज हम इसकी वजूहात पे बात करेंगे। मेरा नाम डॉक्टर उमर है और आप हमारा यूट्यूब चैनल किड्स हेल्थ देख रहे हैं। ब्रुक्सिज़्म ये दांत पीसना, इसका ताल्लुक बच्चे की सिंपली जो जबड़े की ग्रोथ हो रही होती है उसके साथ भी हो सकता है, और ये ख़ास किस्म के मसले की तरफ जो कि ज़्यादा इंतहाई संगीन नौइयत का मसला हो सकता है उसकी तरफ भी इशारा कर सकता है। जो अमूमी वजूहात हैं, कोई एक वजह नहीं है, इसके बारे में थ्योरीज़ हैं। कई दफ़ा जो बच्चा जो है जिसको साइकोलॉजिकल स्ट्रेस है स्कूल के अंदर, कोई जिस एनवायरनमेंट में वो रह रहा है या घर के अंदर कोई उसको परेशानी है, तो वो बच्चे भी जो नींद के अंदर या इवन जागते हुए भी वो दांत पीस सकते हैं। कुछ बच्चों के अंदर देखा गया है कि उनके जो मिडल ईयर है, कान का जो दरमियानी हिस्सा है, उसके प्रेशर को वो मेंटेन करने के लिए यानी कि बैलेंस रखने के लिए भी अपने दांत जो पीसते हैं। इसी तरह जब बच्चे अपने दूध के दांत निकाल रहे होते हैं या दांत उनके ढीले हो रहे होते हैं या परमानेंट दांत जो मुस्तकिल दांत है वो निकल रहे होते हैं, उस पीरियड के दौरान भी बच्चे अपने आप को जो जा की पोजीशन है, जो जबड़े की, उसको एडजस्ट करने के लिए या अपने आप को कंफर्टेबल रखने के लिए ये जो है टीथ ग्राइंडिंग शुरू कर देते हैं। तो इसका इसके साथ भी ताल्लुक़ है। इसी तरह कई बच्चों में देखा गया है कि जो बच्चे रात को खर्राटे लेते हैं, मुंह खोल के सोते हैं, या कई बच्चों को सांस जब रात नींद के वक्त सांस बीच बीच में वो रोकते हैं, जिसको स्लीप एपनिया कहते हैं। तो इन कंडीशन के अंदर, इन जो सूरत हाल है, इनके अंदर भी देखा गया है कि कई बच्चे टीथ ग्राइंडिंग या रात को दांत पीसना शुरू कर देते हैं। तो इसमें टॉन्सिल्स का देखा गया कि जिन बच्चों के टॉन्सिल्स बड़े हुए हैं, वह दूध जो गले के अंदर होते हैं और उससे पीछे एडिनाइड ग्लैंड हैं जो नाक के पीछे होते हैं, वो अगर बड़े हुए हैं तो उन बच्चों के अंदर भी ये, क्योंकि ऊपर वाला हवा का जो हिस्सा है ये ऑब्स्ट्रक्ट करते हैं, अगर यानी कि उसको रुकावट बनते हैं हवा के पैसेज में, तो उन बच्चों के अंदर भी ये टीथ ग्राइंडिंग का मसला हो सकता है। इसी तरह जो बच्चे, कुछ बच्चे अगर एंटी डिप्रेसेंट दवाइयों पे हैं किसी वजह से, या एक बीमारी बच्चों के अंदर अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर है, उसके अंदर बच्चे एम्फेटामिन जो है वो ले रहे होते हैं, तो उन बच्चों के अंदर भी टीथ ग्राइंडिंग का मसला आ सकता है। तो इसकी कई सारी वजूहत हो सकती हैं। अब इसका हल क्या है? आपने देखना है कि अगर आपके बच्चे के अंदर, अगर आपके डॉक्टर को लगता है कि उसके अंदर कोई वजह नहीं है, जो वजूहत मैंने आपको बताई हैं कि उसको टॉन्सिल्स का मसला नहीं है, रात को वो खर्राटे नहीं लेता, मुंह खोल के नहीं सोता, या कोई स्ट्रेस नहीं है, तो अमूमी तौर पे फिर परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है। और कई पेरेंट्स तो इसको नॉर्मल देते हैं कि ये एक नॉर्मल बच्चे का बिहेवियर है जो कि टाइम के साथ ठीक हो जाता है, और है भी ये इतना आम ये कि लोग इसको नॉर्मल ही ले रहे होते हैं और ये टाइम के साथ ठीक भी हो जाता है बग़ैर किसी इलाज के। लेकिन ज़रूरी ये है कि अगर आपके बच्चे का कोई जो मैंने आपको वजूहात बताई हैं जो कि ख़तरनाक हो सकती हैं, अगर कोई इस तरह का मसला है तो फिर आपको फ़ौरन नाक कान गले के डॉक्टर को, अगर नाक कान से मुतल्लिका मसला है, और इसी तरह डेंटिशन को, अगर दांतों के हवाले से कोई मसला हो रहा है, उस वजह से बच्चा टीथ ग्राइंडिंग कर रहा है, तो डेंटिशन को दिखाना ज़रूरी है। उम्मीद है आपको आज की मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे इजाज़त दें। चैनल मेरा ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें। अल्लाह हाफिज़।